हेलो फ्रेंड्स, वंस अगेन वेलकम टू माय चैनल ऑटोटेक सर्फ। आज हम बात करेंगे हमारे सेकेंड कॉम्बिनेशन जो कि वेन्यू के 1 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन विद 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि आज का वीडियो एक सेकेंड सीक्वल है। अगर आपने पहला सीक्वल नहीं देखा है तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कनेक्टिविटी के लिए फर्स्ट सीक्वल ज़रूर देखें, जिसका लिंक अभी आपके स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले हो रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Hyundai ने अपनी वेन्यू की इस कॉम्बिनेशन को 3 वेरिएंट्स में लॉन्च किया है, दैट इज S, SX एंड SX ऑप्शनल। जहां वेन्यू की शुरुआती वेरिएंट S की कीमत 8.21 लाख रखी गई है और जिसमें आपको 19 वेल रिकॉग्नाइज्ड यूजफुल फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि सेफ्टी कैटेगरी में 2 एयरबैग्स जिसके साथ सीट बेल्ट रिमाइंडर्स विद प्री टेंशनर सीट बेल्ट्स फॉर बोथ ड्राइवर एंड पैसेंजर, और साथ ही रियर में आइसोफिक्स सीट एंकर्स। एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम दैट इज ABS, जिसका साथ देने के लिए फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक कॉम्बिनेशन है। ओनली सेंसर बेस्ड रिवर पार्किंग असिस्ट। हेडलैम्प्स के साथ एस्कॉर्ट फंक्शंस यानी कि फॉलो मी होम फंक्शंस दिया गया है। फ्लिप टाइप रिमोट सेंट्रल लॉकिंग कीज जिसके साथ स्पीड सेंसिंग ऑटो डोर लॉक एंड इम्पैक्ट सेंसिंग ऑटो डोर अनलॉक जैसे फैसिलिटीज दिए गए हैं। रियर डिफॉगर विथ टाइमर। एक्सटर्नल फीचर्स में डार्क क्रोम फ्रंट ग्रिल विथ बॉडी कलर बम्पर्स, डोर हैंडल्स एंड मिरर्स। फ्रंट एंड रियर स्किड प्लेट्स, साथ ही रूफ रेल्स फॉर अ स्पोर्टी लुक्स। 15 इंच स्टील रिम जिसको फुल व्हील कवर्स के साथ सजाया गया है। और इंटीरियर्स की बात करें तो सिंगल टोन ब्लैक थीम डैशबोर्ड विद फैब्रिक सीट्स एंड मेटालिक इनर डोर हैंडल्स के साथ सजाया गया है। इंफोटेनमेंट कैटेगरी में 2DIN इंटीग्रेटेड ऑडियो विद Hyundai iBlue एंड ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, जिसे साउंड सपोर्ट करने के लिए फ्रंट और रियर में स्पीकर्स और फ्रंट में 2 ट्विटर्स दिए गए हैं। कंफर्ट कैटेगरी में ऑल 4 डोर्स पावर विंडोज विद ड्राइवर साइड auto up and down with anti-pinch technology. Manual air conditioning with rear AC vents and glove box cooling facility. Electric power assist steering with tilt facility. Electrically adjustable outside mirrors. Front center armrest with storage facility. Front and rear power outlets. और बूट में लगेज लैंप के साथ रियर पार्सल ट्रे दिया गया है। अब बढ़ते हैं इस कॉम्बिनेशन के मिड वेरिएंट SX की ओर, जिसकी कीमत 9.54 लाख रखी गई है और जो अपने ई वेरिएंट से 1.33,000 ज्यादा है। और इस बढ़ी हुई कीमत में आपको तकरीबन 21 यूजफुल फीचर्स जो या तो अपग्रेड हो रहे हैं या फिर नए ऐड हो रहे हैं, जैसे कि सेफ्टी कैटेगरी में रिवर्स पार्किंग असिस्ट सेंसर के साथ एडिशनल रियर कैमरा विद डायनेमिक गाइडलाइंस के साथ अपग्रेड किया गया है। हैलोजन से ऑटोमेटिक प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स विद कॉर्नरिंग फीचर्स से अपग्रेड किया गया है। आउटसाइड मिरर्स आर नाउ अपग्रेडेड विद इनकॉर्पोरेटेड टर्न इंडिकेटर्स। प्रोजेक्शन फॉग लैंप्स एंड डे रनिंग लैंप इज एन एडिशनल फीचर। 15 इंच स्टील व्हील रिम की जगह 16 इंच डायमंड कट अलॉय व्हील की शुरुआत इसी वेरिएंट से होती है। स्टीयरिंग व्हील, सेंटर आर्मरेस्ट, गियर लीवर नॉब और डोर आर्मरेस्ट को लेदर पैक से सजाया गया है। ड्राइवर सीट को हाइट एडजस्टेबल और रियर पैसेंजर सीट को एडजस्टेबल हेडरेस्ट फैसिलिटी से एनहांस किया गया है। इंफोटेनमेंट सिस्टम 2DIN ऑडियो सिस्टम से 20.32 सेंटीमीटर का टच स्क्रीन सिस्टम और साउंड सपोर्ट में Arcman साउंड मूड से अपग्रेड किया गया है। कस्टमर्स चॉइस स्मार्ट इलेक्ट्रिक सनरूफ और क्रूज कंट्रोल जैसे सुविधा की भी शुरुआत इसी वेरिएंट से होती है। मैनुअल AC को अपग्रेड करके फुल्ली ऑटोमेटिक टेम्परेचर कंट्रोल विद डिजिटल डिस्प्ले की सुविधा भी दी गई है। आउटसाइड रियर व्यू मिरर को एडिशनली इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल फीचर से अपग्रेड किया गया है।
अब चलते हैं इस कॉम्बिनेशन के थर्ड या टॉप वेरिएंट SX ऑप्शनल की ओर, जिसकी कीमत 10.60 लाख रखी गई है, जो इसके मिड वेरिएंट से 1,06,000 ज़्यादा है। और इस बढ़ी हुई कीमत में आपको तकरीबन 11 ऐसे नए फीचर्स हैं जो या तो अपग्रेड हो रहे हैं या तो नए हैं, जैसे कि 6 एयरबैग्स दैट इज ड्राइवर एंड पैसेंजर के साथ साइड एंड कर्टन एयरबैग्स को ऐड किया गया है। ESP इलेक्ट्रॉनिकली स्टेबिलिटी कंट्रोल के साथ हिल असिस्ट कंट्रोल, इनसाइड रियर व्यू मिरर्स विथ टेलीमेटिक स्विचेस like SOS, RSA and BlueLink facility, keyless entry with smart key and start stop push button, बॉडी कलर्ड आउटर डोर हैंडल को क्रोम फिनिश के साथ अपग्रेड किया गया है। इंटीरियर्स को लेदर प्लस फैब्रिक्स कॉम्बिनेशन के साथ सजाया गया है। 20.32 सेंटीमीटर टच स्क्रीन को हाई डेफिनेशन डिस्प्ले विथ स्टेट ऑफ द आर्ट कनेक्टिविटी विथ BlueLink facility, एयर प्यूरिफायर, वायरलेस फोन चार्जर्स, front armrest is upgraded with sliding mechanism and added with rear armrest. Rear defogger के साथ अब rear wiper with washer को ऐड किया गया है। With this, अब आपको सिर्फ इतना बताना है कि फर्स्ट कॉम्बिनेशन जो कि 1.2 लीटर विथ 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और सेकेंड कॉम्बिनेशन 1 लीटर टर्बोचार्ज एंड 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में आपकी पसंद कौन सी है और क्यों। अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड प्रेस बेल आइकन एज माय नेक्स्ट कमिंग वीडियो विल बी 1 लीटर टर्बो इंजन with 7 speed DCT automatic transmission. Now before leaving, please do like and share. Till then, thank you for watching and